तो गैस पूरी तरह से ढीप चुका है और इस पे चलिए आप लोग चलाते हैं, इसको देखते हैं। एक जन तोड़ रहा है, एक जन देख सकते हैं सूप पकड़ा हुआ, देखे सूप को। और देख सकते हैं ये लोग जुट चुके हैं पूरा एकदम मस्ती से ये लोग तोड़ रहे हैं ना। देख सकते हैं ये लोग मस्ती से तोड़ रहा है। उसमें ज्यादा कांटा भी है ना, देख सकते हैं कितना ज्यादा फला है, देख सकते हैं एकदम पूरा एकदम फल गया है। कम से कम एक ही में रहेगा, कम से कम 20-30 गो है गोल गोल, देख सकते हैं। हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग्स में। तो गाइस देख सकते हैं इधर दो लड़का मेरे साथ जुट चुका है, देख सकते हैं। तो आज का ब्लॉग हम लोग का रहेगा दोस्तों। तो आज का वीडियो है हम लोग का कुटुमा। कुटुमा में तो हेल्थ के लिए हम लोग का बहुत ही लाभदायक होता है दोस्तों। कुटुमा जो हम लोग का जो जिसका खांसी होता है, जिसका कफ जम जाता है शरीर में, तो उसके लिए लाभदायक है कुटुमा। तो चलिए आज का वीडियो पे रहेगा कुटुमा हम लोग का। तो चलिए हम लोग आज का ब्लॉग में आप लोग बने रहे। हम लोग दिखाएंगे कुटुमा किस टाइप का रहता है और कैसा रहता है और उसको कैसा बनाया जाता है। तो आप लोग वीडियो पे बने रहे इन दोनों के साथ, दोनों पार्टनर के साथ, देख सकते हैं। और चलते हैं कुटुमा को हम लोग तोड़ते हैं। तो चलिए तो चलते हैं, ज़्यादा नज़दीक है, घर का सामने ही में ही है कुटुमा जो एक फला है। तो उसी को हम लोग यूज करेंगे सेहत के लिए। तो आप लोग वीडियो पे गाइस बने रहें, वीडियो पे बहुत ही मज़ा आने वाला है। पेड़ है या पौधा है, देखिए पहुंच चुके हैं और देख सकते हैं कितना सारा कुटुमा फला हुआ है, देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा कुटुमा फला हुआ है दोस्तों, देख सकते हैं इधर। और इसका देखिए कितना सारा फूल भी दिया है, देख सकते हैं कितना सारा है। और इसको तोड़ते हैं, चलिए कुटुमा को। देख सकते हैं कितना ज़्यादा फला है, देख सकते हैं एकदम पूरा एकदम फल गया है। कम से कम एक ही में रहेगा, कम से कम 20-30 गो है गोल गोल, देख सकते हैं एकदम कुटुमा। इसको कुटुमा बोलते हैं हम लोग, देहात में ज़्यादा पाया जाता है दोस्तों। इसको हम लोग चलिए तोड़ते हैं इसको और एक जगह रखते हैं इसको तोड़ के। और देख सकते हैं हम लोग के साथ है, बोलेंगे ये लोग भी तोड़ेगा ना, तोड़ेगा ना, ये लोग भी तोड़ेंगे कुटुमा को और एक जगह करके इसको हम लोग बनाते हैं। फाइनली गाइस देख सकते हैं इधर आप लोग हम लोग तोड़ेंगे। देखिए सूप का भी जुगाड़ कर लिए हैं, देख सकते हैं। अब इसको तोड़ तोड़ के सूप में हम लोग रखेंगे, देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग अब तोड़ते हैं ना, चलिए एक एक करके तोड़िए इसको। तो देख सकते हैं गाइस हम लोग अभी तोड़ रहे हैं एक एक करके, ताकि इसका दवा हम लोग का बहुत ही अच्छा बनेगा। गाइस देख सकते हैं लोग आप तोड़ने में जुट चुके हैं, देख सकते हैं पूरा एक एक करके तोड़ रहे हैं, देख सकते हैं कुटुमा को। और इधर देख सकते हैं हम लोग का सूप भी जुगाड़ हो गया है हम लोग का, वो तो बता ही दिए आप लोग को। तो चलिए देख सकते हैं। और देखिए कितना सारा फूल भी यहाँ दिया है, मतलब अच्छा तो तोड़िएगा, ठीक है। और गाइस तो देख सकते हैं इसका फूल देखिए आप लोग कैसा है, देख सकते हैं फूल बहुत ही अच्छा दिख रहा है गाइस। और देख सकते हैं ये पेड़ का बहुत ज़्यादा कांटा भी है दोस्तों, देख सकते हैं इधर कांटा एकदम पूरा एकदम धार एकदम एक थोड़ा छुआएगा तो आप लोग का एकदम भुंगा जाता है, कांटा खून निकलने लगता है पूरा। वो लोग देख सकते हैं पूरा तोड़ने में जुट चुके हैं, एकदम पूरा स्पीड तोड़ रहे हैं ये लोग। चलिए हम भी तोड़ते हैं गाइस, क्योंकि अकेले नहीं होगा इतना सारा, क्योंकि इसमें कांटा भी है ना दोस्तों। तो इसे अकेले तोड़ने में इसमें थोड़ा तकलीफ होता है। देख सकते हैं इधर बाबू, देख सकते हैं इधर ये लोग दे रहा है, एक जन तोड़ रहा है, एक जन देख सकते हैं सूप पकड़ा हुआ, देखे सूप को। और देख सकते हैं ये लोग जुट चुके हैं पूरा एकदम मस्ती से ये लोग तोड़ रहे हैं ना। देख सकते हैं ये लोग मस्ती से तोड़ रहा है। उसमें ज्यादा कांटा भी है ना गाइस इसमें, तो एक जन पकड़ा है, एक जन तोड़ रहा है। और इधर देख सकते हैं इसमें बहुत रिस्क से तोड़ना पड़ता है गाइस, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा कांटा भी बहुत है। और देख सकते हैं किस टाइप का दिख रहा है, देखिए। तो चलिए तोड़ते हैं, वीडियो पे बने रहें। फाइनली गाइस हम लोग का तोड़ा हुआ हो गया। और इधर देख सकते हैं कितना सारा तोड़ लिए हैं, देख सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा इसको नुकसान नहीं करेंगे, क्योंकि और भी ज़्यादा है इसमें काम। इधर ये लोग तोड़ रहे हैं, देखते हैं छोटू छोटू जो ये सब है ना, ये सबको खुंदी सबको गुचा रहा है, देख सकते हैं हटा रहा है सबको। और चलिए इसको सब गुचा हुआ हो जाएगा, उसके बाद बैठीन में छोटा छोटा करके 2 पीस करेंगे, काटेंगे इसको, उसके बाद इसको भूनेंगे हम लोग। सब लोग वीडियो बने रहे। देखिए ये लोग लग चुका है ना, हाई करो इधर, देख सकते हैं गाइस इधर ये लोग काम पे लग गए हैं, देख सकते हैं। तो चलिए अब हमको जुगाड़ करना पड़ेगा, बैठीन उठीन का जुगाड़ करना पड़ेगा, क्योंकि इसको काटना पड़ेगा ना गाइस। तो हम लोग चलिए चलते हैं, बैठीन उठीन का जुगाड़ करते हैं। तो चलिए चलते हैं उस घर पे जाते हैं, बैठीन उठीन लाते हैं, इसमें क्या क्या लगेगा, तेल वगैरह कुछ क्या क्या डालना पड़ेगा, सब कुछ ला के एक जगह रखते हैं। तो चलिए आप लोग वीडियो पे बने रहे दोस्तों। देख सकते हैं इधर बैठीन उठीन का जुगाड़ सब कुछ कर लिए हैं और चलते हैं उस घर पे। और चलिए इसको बनाते हैं, चलिए। और काम पे ये लोग लगे हुए हैं, इधर देख सकते हैं इधर ये लोग एक एक करके छांट रहे हैं, देख सकते हैं। और चलिए ना हम इस सबको तेल वगैरह बैठीन वगैरह सबको रख देंगे इधर एक साइड, इधर देख सकते हैं ये सबको रख देते हैं। और
चलिए देख सकते हैं कढ़ाई उढ़ाई सबका व्यवस्था यहीं पे है, खाली बैठीन वैठीन वगैरह नहीं था। और नमक उमक सब देख सकते हैं लाया हुआ है। अब चलिए वो लोग को देखते हैं कितना जल्दी वो लोग रेडी करते हैं, उसको ये करके तैयार करते हैं। उसके बाद हम लोग उसको बैठीन में आप काटेंगे एक एक करके। तो चलिए इस बाल्टी को इन लोग को देते हैं, बाल्टी में ये लोग रखेंगे देख सकते हैं। और चलिए बाल्टी में रखो इसको, और बाल्टी में रखेंगे, ठीक है। इसमें सब धोएंगे इसको अच्छे से, और धो के फ्रेश करके इसको काटेंगे उसके बाद। तो चलो जल्दी जल्दी करो रे, इसको जल्दी जल्दी डालो इसमें, अब उसको मत देना, ठीक है। जल्दी जल्दी डालो इसको धोना पड़ेगा अभी अच्छा से, उसके बाद इसको काटेंगे, ठीक है। तो जल्दी जल्दी करो तुम लोग। और चलते हैं अभी हम पानी का जुगाड़ करते हैं, व्यवस्था करते हैं, पानी में इसको धोएंगे। और इसे सभी को खाना चाहिए दोस्तों, क्योंकि जिसका खांसी होता है, कफ होता है, और किसी किसी का क्या बोलते हैं टीबी भी पा जाता है, उसमें भी इसका लाभदायक होता है, टीबी में भी। तो ये बहुत ही अच्छा लाभदायक है, इसको खाना चाहिए। और ये गांव में ही पाया जाता है इसमें, और जंगल में। तो चलिए गैस, पानी का भी व्यवस्था हो गया, और इसमें आप हम लोग पानी डालेंगे ताकि इसको अच्छे से हम लोग धोएंगे गैस इसको, ताकि पानी हमको लोग को डालना पड़ेगा इसमें, ताकि फ्रेश से इसको हम लोग धोएंगे ना, धोएंगे ना। तो इसको धोएंगे, देख सकते लोग डाल रहे हैं। तो फूंदी सब हटा लो, फूंदी कहाँ दे रहा है। अच्छा चलो चलो चलो, इसको अच्छा से इसको धोते हैं चलिए। और उसके बाद अच्छा से धो के इसको काटते हैं बैठीन में। देखिए बाबू इधर देख सकते हैं डूबा भी लाया है, देख सकते हैं डूबा में इसको रखेंगे छोटा छोटा करके काट के। तो फाइनली गाइस देख सकते हैं हम एक एक करके आप काटेंगे ना, हम लोग एक एक करके काटते हैं। देखिए भाई इधर बाबू इधर छोड़ा रहा है, और हम लोग एक एक करके चलिए इसको छोटा छोटा करके हम लोग इसको काटते हैं, और एक जगह डूबा में रख देते हैं। क्योंकि काटने में भी इसको हम लोग को दोस्तों, हम लोग को समय लगता है इसको काटने में ना, लगता है। तो देखिए इसको छांटने में कितना मेहनत लगा है करने में, तो इसमें भी काटने में भी हम लोग को मेहनत लगता है। तो चलिए वीडियो में आप लोग बने रहें। काटने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो रहा है, क्योंकि छोटा छोटा है ना गाइस, तो काटने में थोड़ा हाथ थोड़ा बैठीन से थोड़ा ई लग रहा है, थोड़ा कट जैसा लग रहा है। तो गाइस देख सकते हैं इसको अब काटने के लिए हम दे दिए हैं, और चलते हैं अभी इसको धोना भी पड़ेगा। कढ़ाई उढ़ाई को देख सकते हैं, कढ़ाई भी गंदा है, इसको पानी वगैरह से धोते हैं ताकि इसको काटें। उसके बाद हम लोग को चूल्हा भी गाइस, चूल्हा भी हम लोग को धराना पड़ेगा, क्योंकि चूल्हा भी हम लोग को जला के इसको फिर बैठाना पड़ेगा, ताकि अभी देर होगा, क्योंकि अभी शाम का टाइम है, लगता है रात भी हो जाएगा हम लोग को। तो गाइस वीडियो को बने रहें, जल्दी उल्दी करते हैं हम लोग। देख सकते हैं हम लोग कढ़ाई उढ़ाई सब कुछ धो लिया है, देख सकते हैं ना, हम लोग सब कढ़ाई उढ़ाई सब धो लिए हैं। और देख सकते हैं इधर हम लोग चूल्हा जलाने वाले हैं, माचिस का भी जुगाड़ सब कुछ कर लिया है। अब चलिए हम लोग चूल्हा अगर धरा रहे हैं, चलिए देख सकते हैं आग भी पूरा जला दिए हैं। अब इसको कढ़ाई को चढ़ाते हैं चूल्हा में, कढ़ाई को, और चलिए देखते हैं, ताकि इसको पूरा अच्छी तरह से जो धोए हैं, जो पानी वगैरह है ये सब पूरा अच्छी तरह से पूरा एकदम सूख जाएगा। उसके बाद हम लोग इसमें तेल डालेंगे गाइस, आप लोग वीडियो में बने रहें, इसको दिखाते हैं आप लोग किस तरह से बनता है। और ये जो है काटा हुआ, ये काटा हुआ भी हम लोग का पूरी तरह से हो गया, देख सकते हैं। अब चलिए इसको अब तेल डालने वाले हैं, इधर देख सकते हैं आप, इसको देखिए तेल डालते हैं, पूरी तरह से तेल डाल दिए। अच्छे से तेल डालना चाहिए, थोड़ा ज़्यादा करके देना चाहिए, ज़्यादा नहीं भी तो थोड़ा नॉर्मल देना चाहिए, मतलब जिस तरह का रहेगा उसी टाइप का आप लोग को देना पड़ेगा, समझे। तो चलिए अब इसको तेल को अच्छी तरह से गर्म होने देते हैं। उसके बाद कुटुमा को हम लोग डालेंगे, जितना कुटुमा रहेगा उसी का हिसाब से तेल डालिएगा गाइस, ज़्यादा भी नहीं। चलिए इसको पूरी तरह से गर्म होगा, उसके बाद इसको कुटुमा में डालेंगे। और ये खाने से आपका बहुत ही लाभदायक है, जैसे कि आप लोग खांसी वगैरह होता है, ये तो पहले ही बता दी है आप लोग को, बहुत ही लाभदायक है। इसमें आपको 100% काम करेगा, कफ है तो कफ भी आपका जाएगा 100%। तो चलिए इसको लेते हैं, और ये हम लोग हेल्थ के लिए खाते हैं, ये कोई साइड इफेक्ट नहीं करता है इसको खाने से। यहाँ पे देख सकते हैं पूरी तरह से तेल पूरा एकदम धिप चुका है, और चलिए इसमें धिप चुका है। अब चलिए इसको डालते हैं, तो गैस पूरी तरह से धिप चुका है। और इसमें चलिए आप लोग चलाते हैं, इसको देखते हैं। चलिए थोड़ा इसमें हम लोग थोड़ा नमक उमक डालते हैं, मात्रा में डालेंगे नमक को, थोड़ा ज़्यादा नहीं। चलिए इसको नमक को थोड़ा हम लोग मात्रा में डाल दिए, और इसको थोड़ा हल्का सा हम लोग चला देते हैं, और इसको थोड़ा ढक देंगे ताकि ये सीझेगा। इसको थोड़ा अभी ढक के रख देते हैं, ताकि पूरी तरह से तेल में इसको भूंजेगा, सीझेगा। और चलिए आप लोग वीडियो पे बने रहें, एंड तक आप लोग को दिखाते हैं किस टाइप का बनता है गाइस।
इसमें सब कुछ ढक उक के सब कुछ रख दिए हम लोग। तो फाइनली गाइस अब हो गया ये, देखिए पूरा बना हुआ हम लोग का हो गया, देख सकते हैं इस टाइप का दिख रहा है। देखिए पूरी तरह से हम लोग का बन गया। अब चलिए इसको हम लोग उतारते हैं और मिल के खाएंगे ये लोग को ना, है ना, मिल के हम लोग खाएंगे। चलिए इधर देख सकते हैं, अब इसको हम लोग एक कटोरा में सबको बांटेंगे थोड़ा थोड़ा करके, और हम लोग थोड़ा थोड़ा करके इसको खाएंगे। आइए इन लोग से पूछते हैं, थोड़ा थोड़ा ये लोग खा लिए हैं, किस टाइप का टेस्ट लगता है, इसको कैसा लगता है आप लोग को खाने में? अच्छा लगता है। हाँ तो देखिए गाइस, इन लोग को बहुत अच्छा लगा खाने में, बहुत ही ज्यादा टेस्ट लगा। तो चलिए आप वीडियो का हम लोग यहीं अंत करते हैं क्या? हाँ। अगर आपको वीडियो में अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज के लिए वीडियो इतना ही ना, लाइक तो ठीक है, जय हिंद। जय हिंद भारत।